तो पठान का नाली साफ कर रहा है। नहीं हम लोग अपना जो ब्लॉग डाली ना, दोनों लोग डालनी। हम तुम्हारी वीडियो नाम भी अब घर भी दिखाई चल का कोई दिक्कत नहीं है, आवाज अलग से लगेंगे क्योंकि जी गाड़ी का आवाज आई रही, आवाज सुनाई नहीं थी ना।